हाय, आई एम डेविड सिंह रावत एंड यू आर वाचिंग DW ऑल भारत व्लॉग यूट्यूब चैनल। आज मैं आया हूँ फिर से फीडबैक लेने और ये है बनबसा, भजनपुर जगह का नाम है। और यहाँ पे फीडबैक लूँगा इस बच्चे का। ये है, ये बच्चा है और मैम नमस्ते। नमस्ते। ये बच्चे की माँ है, आपका ही बेटा नहीं? तो इस बच्चे का फीडबैक ये लेना है कि ये आए थे श्री हिमालय गुरु आरोग्य धाम अस्पताल है जो पिछले 10 साल से है, टनकपुर आमबाग रोड में, चंपावत डिस्ट्रिक्ट, कुमाऊं, उत्तराखंड, इंडिया में है। और यहाँ पर हम जानेंगे कि यह बच्चे का जो तबीयत था कैसे ठीक हुआ और कब से खांसी था, कैसे, ये सब चीज़ें। तो मैम बच्चे को कैसा खांसी था? इसकी खांसी तो छूट ही नहीं रही थी। मैंने जी। काफ़ी हॉस्पिटल में दिखा दिया था, सभी ने यही बोला कि जब तक ये बड़ा ना हो जाए तब तक इसकी खांसी ठीक ही नहीं होगी करके कहा। जी जी। जब कि ये 12-13 साल का ना हो जाए तब तक इसकी खांसी ठीक ही नहीं होगी, तब तक चलती रहेगी इसकी खांसी। उसके बाद मैंने काफ़ी हॉस्पिटल्स में दिखाया। जी। फिर मेरे को एक हॉस्पिटल अच्छा मिला जो श्री हिमालय गुरु आरोग्य धाम है। वहीं मैंने अपने बच्चे का ट्रीटमेंट करवाया और वहाँ पे आयुर्वेदिक दवाइयाँ मिलती हैं वहाँ पे, बहुत ही बेस्ट दवाई है। उसको खिलाने से आज मेरे बेटे को बिल्कुल भी खांसी नहीं है। नहीं, खांसी किस तरह का? एक तो होता है कि कभी कभार खांसना, एक होता है भाई एलर्जी वाला खांसी। तो किस टाइप का खांसी इसकी ऐसी थी, सूखी खांसी, एलर्जी वाला? हाँ एलर्जी वाली खांसी, जो बहुत एक कंटिन्यू खांसते रहे। अच्छा अच्छा। इससे फिर मेरा बेटा बहुत परेशान रहा खांसते खांसते, तो फिर मैंने वहीं उसी हॉस्पिटल में दिखाया और मेरा बेटे की आज तबीयत बहुत अच्छी है। अच्छा, तो आपका फीडबैक क्या है हमारे तो अस्पताल यही के कहना लिए? श्री चाहती हूँ हिमालय कि गुरु आरोग्य धाम जो अस्पताल है वहाँ पर मिस्टर जो डॉक्टर हैं मिस्टर KP पांडे जी हैं। तो वहाँ पर अस्पताल की क्या खासियत है वहाँ पे? क्या? खासियत इस चीज़ की है कि वहाँ डॉक्टर बहुत अच्छी दवाई देते हैं। जी जी। और ऐसा ये है कि आयुर्वेद की दवाइयाँ हैं, मगर इसको आप कंटिन्यू लेते रहेंगे सही टाइम पे, सही तो बात। बच्चे को बहुत आराम मिलेगा और अच्छा, मतलब जड़ से उसकी बीमारी ख़त्म होगी, ये चीज़ ओके है। ओके। तो मतलब आप वहाँ उस अस्पताल में जब गए और जब से बच्चे की तबीयत ठीक हुई, जो भी आपने 1,500-2,000 रुपये लगाया उसका बेनिफिट मिला? मुझे नहीं तो बाकी मेरे डॉक्टरों ने बहुत मना कर सारे दिया पैसे था? खर्च हो गए थे। बाकी डॉक्टरों ने मना कर दिया था हाँ, कि साफ भाई मना कर दिया था खांसी उन्होंने। इसकी एलर्जी वाली ठीक नहीं होगी। जय की। हाँ जी। आपका जय नाम है? जी। यस, धन्यवाद आज के फीडबैक के लिए। और फीडबैक ये था कि मैं ये जानने आया था इस घर पे कि बच्चे, ये जो लड़का है जय नाम का, ये हमारे यहाँ आए थे जो अस्पताल, अगेन आई एम टेलिंग यू, श्री हिमालय गुरु आरोग्य धाम। एड्रेस मैंने बता दिया, टनकपुर में है। एलर्जी वाली इनकी खांसी थी और बिल्कुल आज तंदुरुस्त हो गए। जी। आप ठीक हैं बच्चे? Yes. जय, आप बिल्कुल ठीक हैं? Yes. अब खांसी तो नहीं होती है? गुड, शाबाश। तो आज के फीडबैक के लिए धन्यवाद। और आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी विल मीट यू ऑन नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक यू सो मच।